वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। सो आज हम सोसाइटी के बाहर चले आए हैं, अपने घर के बाहर। लाते क्लोजअप देते हैं आपको। गाइस 1 मिलियन सून होने वाले हैं, आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दिया करें। ज़्यादातर लोग कह रहे फ्री फायर का कंटेंट लो, तो जल्दी वो ही फ्री फायर का कंटेंट लाने वाला है। ये हमारी सारी फ्रेंड्स की सीट। ये एक पागल छोटी ये खुद पागल जो शौकी बनी होती है। हम पागल